All right, let's start. I hope my screen is visible. ठीक है. सो अप्रैल 19 पेपर क्वेश्चन वन से स्टार्ट करते हैं. आई थिंक देर आर फोर क्वेश्चन. सो लेट्स सी हाउ मच वी कैन कवर टूडे. यू हैव बीन गिवन क्लेम्स डेटा फॉर एन इंश्योरेंस प्रोडक्ट विद अ डेवलपमेंट पीरियड ऑफ 5 years. The figures are accumulative claim payments, million pounds, and represent the total amount paid by the end of each development year. They have been produced at the end of the accident year 2018. Okay, so calculate. So basically, we are currently standing in 2018, and the development years are 5 years. Calculate to 3 decimal places. So when they have clearly mentioned 3 decimal places, we have to use the round function. You cannot just simply use the manual, increase and decrease of decimals and change it to 3 decimals. We'll have to use a round function. The development factors for years 1 to 5 using the chain ladder method. You do not need to make any allowance for the inflation. So that's the first part. Let's quickly start. So we have this data. Now earlier they used to give separate files for all the questions in CM2. Now they have started giving one spreadsheet only in which you have to answer all the questions. So I think this also contains the answers. So what we can do. Yep. So this contains the answers as well. So we can just quickly, remove the answers for our ease. So that we can solve it accordingly. Whatever pink region you see is the area where we, have to answer the questions. From next class onwards, just keep this ready beforehand so that we don't waste time during the class. All right. So we have, this given to us. Now we have to calculate. So it's a basic chain ladder method. Okay. First is only the development factors that they want. How to calculate the development factors in part one? Very simple. Tell me. We'll just take a sum of these numbers. Okay, divided by sum of this, okay, and you get the answer. But make sure, so basically you cannot just increase decrease decimals using this. We'll have to use a round function. So round, and they have set to 3 decimals, so comma 3. So make sure we use a round function, otherwise they don't give you the marks. ठीक है, मतलब आई थिंक दे माइट डिडक्ट 1 mark और सो. आई विल जस्ट ड्रैग एंड देन वील हैव टू चेंज दिस. सो दिस नाउ विल बिकम ओनली 10. सो बेसिकली हियर ओनली वील नेक्स्ट फॉर नेक्स्ट वी टेक F7 टू F10. राइट. सो आई विल चेंज दिस टू 10. देन द नेक्स्ट वन विल बी 9. Next will be 8. This is very easy, but definitely this takes a little bit of time. We'll have to be really quick. 7. Okay. So these are the development factors that we have got. At any moment you face any difficulty, let me know. Next part, very simple. Now calculate the projected cumulative claim payments for all future development years using the development factors in part one. No need for this inflation. Taking into account inflation is not required. So again, this is something basic chain ladder method that they ask us, that they are asking us to do. So I'll link the development factors to this.
and then drag. If you want to copy paste the formulas, you can do that as well. It's better to link the cells so that, you know, the examiner understands that you have made a continuation of the answers. Now, how to calculate this one? Very simple. This will be this multiplied by this one, and we can just drag it to the right. Okay. What else I think we can do is, since this row remains constant, so we can make the row as constant, E6. So when I drag up, your row remains constant. So I'll just drag it right, and then in teeno ko lenge, in charo ko, and then just drag it up this way. What you can also do is, I have seen students doing, is copy this and then just select these areas and just paste. Okay, this also I have seen students doing. So I'll just cross check whether the answers are matching or not. Then ek bar yes likh do in the chat box if you all can follow through, because this is very easy. Like, this is a very, very, very easy question. Okay, Archie is also there in the class. Hi Archie, hi Varsha. So aaj se na, every 9 AM we are going to have classes. Ek 2 minute ka khali main aapko ek cheez bata deti hu. So in CM2 na, paper B, it's all about your paper A concepts. So if your paper A concepts are really good, you will be able to solve most of the questions very easily in Excel, because Excel ke functions as such bahut kam hai. Majorly isme jo bhi hai wo hai aapka paper A ka concept. This is true for only CM2, all the other paper B, CM1, CS1, CS2, uske liye alag ho jata hai, kyunki usme kya hai, usme it's very important ki aapko paper B bhi aata hai alag se. CM2 में वैसा नहीं है. सो इवन इफ आप 20% ऑफ द टाइम, 30% ऑफ द टाइम आप पेपर बी को देते हो, बाकी आप पेपर ए करते हो, विल बी सफिशियंट इन योर CM2. ठीक है, दिस इज वन थिंग. चलो नेक्स्ट पार्ट है, कैलकुलेट द रिजर्व रिक्वायर्ड एट द एंड ऑफ 2018 इन रिस्पेक्ट ऑफ फ्यूचर क्लेम पेमेंट्स यूजिंग योर आंसर इन पार्ट 2. यू डू नॉट नीड टू मेक एनी अलाउंस फॉर इन्फ्लेशन और डिस्काउंटिंग. नाउ ये क्लेम पेमेंट्स है, हमें जो क्वेश्चन में दिया हुआ है ये क्यूमुलेटिव क्लेम्स पेड है. तो फ्यूचर क्लेम पेमेंट्स कैसे निकालेंगे? सिंपली दिस माइनस दिस, दिस माइनस दिस फिगर. पेमेंट है ना, नॉट द आउटस्टैंडिंग अमाउंट्स. सो इफ वी मूव टू दिस शीट, यहाँ पे इन्होंने ऑलरेडी ये बना रखा है. सो आई विल जस्ट, पहले वाले साल का 2013 का कुछ भी नहीं होता, सो दे हैव जस्ट स्टार्टेड फ्रॉम 2014 इटसेल्फ. सो आई विल टेक दिस. What I can, I think इसमें तो कुछ absolute करने का जरूरत है नहीं, because हम anyways नीचे ही drag करेंगे. So just minus करेंगे इसको. हाँ बोलो. Ma'am, for the 2018 accident year, the values are different. Like, I am getting different values. Just try matching the development factors once. Only for 1 year you are getting a different answer, not possible. Isko lena hai and multiply it with this. Don't make it absolute. I think you are making it absolute. Development factors agar match ho rahe hain to sab match ho jayega. Check karo ek bar. ये हो जाएगा G14, ये हो जाएगा F, क्योंकि एक एक पहले का है ना, तो अगर आपको जाके सिलेक्ट करना है, यू कैन डू दैट इफ यू डोंट फील कंफर्टेबल विद दिस अप्रोच. दिस विल बी ई एंड दिस विल बी डी. ठीक है, एंड रिजर्व इज बेसिकली द सम. आया क्या आंसर अभी? यस. किसको हो रहा था इशू? वर्षा, वॉज इट यू?
Done, ma'am. It's all. Okay. You have now been given annual claim payments inflation rates for 12 months. So, देखो ये हम लोग को इन द डेटा सेक्शन वी हैव गिवन द इन्फ्लेशन रेट्स फॉर ईच ईयर अप टू द मिडल ऑफ द ईयर फॉर ईच ईयर. सो द रेट्स आर 12 मंथ्स रेट एंड मिडल ऑफ द ईयर का रेट्स है बेसिकली. यू कैन अज्यूम द पेमेंट्स हैपन इन द मिडल ऑफ द ईयर. सो पेमेंट्स आर ऑल्सो हैपनिंग इन द मिडल ऑफ द ईयर एंड इन्फ्लेशन इज ऑल्सो मिडल ऑफ द ईयर. सो नो नीड ऑफ एडजस्टिंग ओवर देयर. कैलकुलेट द प्रोजेक्टेड इन्फ्लेशन एडजस्टेड इंक्रीमेंटल क्लेम पेमेंट फॉर एक्सीडेंट ईयर 2017 एंड डेवलपमेंट ईयर 5. यू शुड यूज द सेम मेथड. यू डू नॉट नीड टू अलाउ फॉर एनी इन्फ्लेशन बियॉन्ड 2018. सो ये आपका इन्फ्लेशन एडजस्टेड मेथड हो गया. ठीक है. बेसिक चेन लैडर मेथड वेर यू इंक्लूड द इन्फ्लेशन एज वेल. सो जस्ट कम टू शीट 4 एंड दे हैव अ फ्यू टेबल्स ऑलरेडी मेड. आई जस्ट यू नो क्विकली रिमूव दीज बिकॉज आई डोंट थिंक कि आपको एग्जाम में ये टेबल्स आपको ऐसे मिला बना के दिए जाएंगे. टेबल्स हमें खुद से बनाने होते हैं. ठीक है. सो वील गेट इन टू द हैबिट ऑफ मेकिंग द टेबल्स एज वेल. एज वी हैव डन इन क्लास. ठीक है. तो मैंने सब हटा दिया है. रेट्स आई विल जस्ट टेक इट फ्रॉम द फर्स्ट शीट. सारे इन्फ्लेशन रेट्स ले लिए मैंने. ठीक है. अब हमें इन्फ्लेशन एडजस्टमेंट करना है. फॉर एग्जाम्पल एनी पेमेंट विच इज हैपनिंग इन 2013 यू नीड टू फर्स्ट डू बैकवर्ड इन्फ्लेशन एडजस्टमेंट विच इज आपको 2013 के अमाउंट्स को 2018 में लेके आना है. तो वो आप कैसे करोगे. दिस इज सिंपल. ये आपको खाली सब सारे आपको इन्फ्लेशन फिगर्स ले लेने हैं. सो बेसिकली इट विल बी जस्ट सिंपली 1+ व्हाट आई कुड हैव डन. यहाँ पे एक और चीज मैं करती. मैं यहाँ पे आई वुड हैव क्रिएटेड 1+ इन्फ्लेशन रेट. तो उससे ना मैं प्रोडक्ट फंक्शन यूज कर लूंगी. मेरे लिए इजी हो जाएगा. सो आई हैव डन दिस. सो यहां पे इट विल बी सिंपली प्रोडक्ट ऑफ दिस. ठीक है. दूसरा वाला फ्रॉम 2014 टू 18 विल बी जस्ट अप्लाइंग. अच्छा वाई आर वी टेकिंग 2014 वाला. बिकॉज दिस इज मिडल ऑफ द ईयर इफ यू रिमेम्बर. सो दिस 2014 वाला इज आइडियली 2013 का मिडल से लेके 2014 का मिडल. ठीक है. तो वो वैसे एडजस्टमेंट हो रहा है बिकॉज द पेमेंट इज हैपनिंग इन द मिडल ऑफ 2013. सो उस तरीके से हम लोग उसको एडजस्ट करेंगे. लेट्स डू वन थिंग ना. इसको मैं और थोड़ा इजी कर देती हूँ. यहाँ पे मैं इसको कर देती हूँ एब्सोल्यूट. ठीक है. लास्ट वाले को. सो व्हेन आई ड्रैग दिस डाउन ऐसे सो इट ऑटोमेटिकली गिव्स मी द. ये एब्सोल्यूट क्यों नहीं हुआ. आई मेड इट ओके. हाँ बिकॉज एनी विच वे ये वाला में तो आपको 1 ही लिख देना है. सो यू कैन जस्ट राइट 1 ओवर हियर मैनुअली. क्योंकि 2018 का मिडल से 2019 के मिडल वैसा कुछ हमें नहीं जाना. राइट. इज दिस क्लियर टू ऑल ऑफ यू व्हाट दे मीन बाय 2014. इज 2013 का मिडल से लेके 2014 का मिडल. दैट इज व्हाट दे मीन. ठीक है. तो ये आ गए हमारे इजीली बिकॉज हमें 1+1+ करके मल्टीप्लाई करना होता फिर ड्रैग करना होता हटाना होता. सो आई क्रिएटेड दिस 1+ इन्फ्लेशन वाला एंड देन यहाँ पे आई हैव जस्ट टेकन अ प्रोडक्ट फंक्शन मेड द लास्ट वन इज एब्सोल्यूट एंड ड्रैग्ड. मे बी द सोल्यूशन दैट दे हैव डन कैन बी डिफरेंट. देन आफ्टर दिस यहाँ हम लोग इंक्रीमेंटल क्लेम पेमेंट्स लेते हैं. सो हमें क्यूमुलेटिव दिया हुआ है. तो वील टेक इंक्रीमेंटल हाउ. फर्स्ट वील सिलेक्ट दिस एंड मे बी जस्ट ड्रैग. नेक्स्ट वाला हो जाएगा दिस फिगर माइनस
आई गेस आई शुड हैव टेकन दिस ओनली, ठीक है, इन दोनों को माइनस कर देंगे. और आई फील वी शुड टेक इट फ्रॉम द डेटा शीट, नॉट द फर्स्ट पार्ट, क्योंकि डेटा से लेना इज बेटर आई गेस. सो डेटा शीट से आप ले लो, एक बार देख लो. आई विल गिव यू ऑल टाइम टू कंप्लीट दिस. सो दिस फिगर माइनस, या ठीक है, बस अब इसको ड्रैग करना है. मैं कॉपी कर देती हूँ. एंड पेस्ट, देख लो. I have all the development factors, incremental claim payments. And once I have this, now you need to adjust for the past inflation. So adjusting for the past inflation, कैसे होता है? जो भी 2013 के figures हैं, जैसे ये वाला, इसमें हम क्या करेंगे? We'll take this and multiply this with ये वाला figure. ठीक है ना? अब कॉलम हमारा सेम है, सो आई विल जस्ट मेक द कॉलम एज एब्सोल्यूट, नथिंग एल्स. ऑल राइट, एंड देन आई कैन जस्ट ड्रैग, क्योंकि जो आपके ये वाले फिगर्स हैं, सो दिस डी 25, दिस इज 2014 फिगर विच वी विल मल्टीप्लाई विद 2014 फिगर. ऑल राइट, एंड इफ आई ड्रैग दिस टू द राइट, लेट मी जस्ट कॉपी वन, एंड एक बार देख लो ना, शॉर्टकट आपको पता रहेगा तो ईजी रहेगा कि कैसे क्विकली एग्जाम में इसको करते हैं खत्म. नाउ द थिंग्स दैट नीड्स टू बी एडजस्टेड विल बी, यहाँ पे हमें D12 नहीं लेना है, D14 लेना है, D13 आई गेस, बिकॉज दिस इज 2014 का फिगर. तो 2014 वाला आपको अमाउंट लेना है. सो सिमिलरली जस्ट सिलेक्ट दिस एंड यू ड्रैग, ठीक है, अपने आप सारे एडजस्ट हो जाएंगे. यहाँ पे भी आपको 2015 का फिगर लेना है. दिस विल बी 2016 का फिगर एंड ड्रैग. जस्ट मेक श्योर यू डोंट मेक अ मिस्टेक, because then it becomes wrong. And ये last वाला any which way 2018 का ही figure है, so this will remain the same. ठीक है, very simple. And then lastly you just again calculate the cumulative figures. ये वाला हो जाएगा this plus this. अब गलत हो गया, मुझे ये वाला लेना पड़ेगा, ठीक है, तब वो क्यूमुलेटिव निकलेगा. एंड आई विल ड्रैग, कॉपी पेस्ट भी कर सकते हो एनी विच वे. बस अभी हो गया, अब सेम बेसिक चेन लैडर मेथड जो हम लोग यूज करते हैं 2018 का, खाली इन्फ्लेशन एडजस्टमेंट के लिए भी टेक आउट द इंक्रीमेंटल, इन्फ्लेशन एडजस्ट करते हैं, क्यूमुलेटिव निकालते हैं. अब इसमें खाली बस डेवलपमेंट फैक्टर्स हमें डालने हैं, सेम लाइक वी, इफ यू वॉन्ट यू कैन यूज द राउंड फंक्शन हियर अगेन, because that is how they want us to do. So if you want to take a round function, you can. Even if you don't, they might not deduct the marks over here. ठीक है, I think, हाँ ठीक है, ऐसे कर सकते हैं, divided by sum of this, I, comma 3. All right, so I'll just drag. And do the adjustment.
आई थिंक रन ऑफ के सम जो होते हैं ना, सम्स होते हैं, दीज आर वेरी इजी. आई डोंट फील, थोड़े बहुत ट्विस्ट एंड टर्न्स वो कर सकते हैं, बट कितने कर लेंगे. सो इजी होते हैं, जस्ट दैट यू नो टाइम कंज्यूमिंग हो जाते हैं थोड़े. बस हो गया, अब आपको प्रोजेक्ट करना है अपने क्लेम्स को. सो ये वाले वैल्यूज तो सिमिलर वैल्यूज इसके हो जाएंगे. सो आई विल जस्ट ड्रैग कॉपी. अब इनके लिए वी विल जस्ट यूज द डेवलपमेंट फैक्टर, दिस मल्टीप्लाइड बाय दिस. इसका रो हम एब्सोल्यूट कर देंगे, जस्ट द रो, बिकॉज व्हेन यू ड्रैग ऊपर नीचे सो वो इजीली हो जाएगा. कॉपी, अब जस्ट लेट मी कॉपी वन वैल्यू. ऑल राइट, देख लो व्हाट दे फाइनली वांट इज द 2017 डेवलपमेंट ईयर 4 का इंक्रीमेंटल क्लेम पेमेंट. सो दिस इज क्यूमुलेटिव इंक्रीमेंटल क्लेम पेमेंट. कैसे निकालेंगे? फॉर डेवलपमेंट, फॉर एक्सीडेंट ईयर 2017, एक्सीडेंट ईयर 17 एंड डेवलपमेंट ईयर 5, विच इज बेसिकली दिस वैल्यू माइनस दिस वैल्यू, है ना? दिस माइनस दिस 200. जस्ट चेक वेदर यू गेटिंग द आंसर एंड इफ येस देन जस्ट गिव मी अ थम्स अप इन द चैट बॉक्स. If you're getting the answer, just let me know. मानता हूं एक बार यस लिख दो चैट बॉक्स में, सो दैट आई नो दैट यू गाइज आर गेटिंग द आंसर. दिस इज द स्पीड, आइडियल स्पीड यू शुड हैव. यू जस्ट हैव 1 hour 50 minutes एंड जो सम इजी है उसमें हम इससे ज्यादा टाइम तो नहीं दे सकते. 15 minutes इज द मैक्स एंड 30 marks का क्वेश्चन है. सो आई डोंट थिंक इट विल टेक मोर देन 15 minutes टू डू दिस काइंड ऑफ क्वेश्चन. दैट्स द मैक्सिमम. वेरी गुड आर्ची. Let's move to the next question. Question number two. I'll open the spreadsheet. सेव करने की जरूरत नहीं, आपके पास सॉल्यूशंस हैं. लेट्स ओपन क्वेश्चन टू, रिमूव ऑल द आंसर्स. कि हमें करना पड़ेगा फॉर द इनिशियल स्प्रेडशीट्स, बिकॉज पहले वो नहीं देते थे हमें ये सब. तो आई फील ये नहीं हटाना इसका. दिस इज अगेन अ बिट कंफ्यूजिंग कि मुझे हटाना क्या है.
ठीक है, आई थिंक आई विल रीड द क्वेश्चन तो समझ में आ जाएगा। चलो, पहला क्या बोल रहे हैं, टू कंपनीज ए एंड बी हैव ईच अप्लाई टू अ बैंक टू बोरो 10 मिलियन विद अ टर्म ऑफ 10 ईयर्स एंड एन इंटरेस्ट रेट ऑफ 10% पर एनम। द लोन विल बी रीपेड एज अ सो दे विल बोरो 10 मिलियन बोथ द कंपनीज फॉर 10 ईयर्स and interest rate is 10%. The loan will be repaid as a lump sum with the compound interest at the end of the term. Both companies are already funded by debt and equity. You can assume that taking out more debt will not affect the company's share prices. This is an assumption. The risk force of free force of interest. So this is the delta, 6%. The bank is willing to lend only 10 million in total. Data for each company is in the spreadsheet. Calculate using Merton model the implied volatility for each company's assets before any additional borrowing. So before any additional borrowing, we'll have to calculate the volatility sigma for both the companies. तो ये हमें देखो डेटा गिवन है, ऑल राइट, एंड इस तरीके से ना ये जो हमें स्टोकास्टिक ब्लैक स्कोल्स कैलकुलेटर दिया हुआ रहता है, दिस पीएस कैलकुलेटर विल बी गिवन टू यू इन ऑल द क्वेश्चंस। अगर क्वेश्चन पेपर में आता है कुछ भी, बीएस कैलकुलेटर आप लोगों को दिया रहेगा। सो लाइक दे हैव अभी तक तो दे हैव गिवन इन ऑल द पेपर्स, सो लेट्स नॉट अज्यूम दैट हमेशा देंगे। यू ऑल शुड नो द फॉर्मूलाज डेफिनेटली, बट सिंस अभी तक उन्होंने हर बार दिया है, विभा आईएआई में समटाइम्स दे गिव समटाइम्स दे डोंट। कुछ कुछ पेपर्स में पास्ट में इन्होंने दिया था आईएआई में, एंड कुछ कुछ में नहीं दिया था। सो बोथ वेज नॉट प्रिटी श्योर कि क्या करते हैं उनका, मतलब 100% गारंटी नहीं है। Similarly, see IFOA के लिए, if I would be giving the paper of CM2 right now, I would have memorized this. मतलब I would not have taken it for granted that in वो paper में दे देंगे, because हो सकता है कि वो नहीं दे। So आपको याद कर लेना चाहिए both IA and IFOA students. And definitely ये याद तो रहता ही है, इसमें कुछ nothing big deal. So company A and B का हमें data given है. What we'll have to calculate is these values, ठीक है? ये हमें सारे values ऐसे calculate करने। So I guess we can go to sheet 1 and what we can do is we can remove these. तो देखो अभी वो same same हो गया है, अब हम manually क्या है इधर numbers डालेंगे। So what you guys have to do, अगर हमारे exam में आता ये खाली दिया हुआ रहता and this sheet would have been blank, तो हम क्या करते, हम data sheet का copy paste करते, रीनेमिंग करते, एंड देन आई वुड हैव कॉपी पेस्टेड दिस एंटायर कॉलम अगेन फॉर कंपनी बी, दैट्स इट, नथिंग एल्स, दैट्स इट, नथिंग एल्स, कंपनी ए एंड कंपनी बी दो कॉलम्स बन जाते, ठीक है। नाउ लेट्स क्विकली डू दिस, दिस इज ओनली ऑफ 6 मार्क्स। तो सबसे पहले तो बताओ कि हम लोग यहाँ क्या लेंगे, वील हैव टू यू नो पुट इन ऑल द वैल्यूज। अगर आप देखो ये इन्होंने ऊपर के वैल्यूज से उठाए हैं, सो वील जस्ट हैव टू यू नो पुट इन वैल्यूज ओवर हियर एंड हमारा आंसर आ जाएगा, ये वोलेटिलिटी वाला आंसर आ जाएगा, ठीक है ना? ओके, सो शेयर प्राइस पे क्या लेंगे हम लोग, कंपनी ए का इन्होंने बोले बिफोर टेकिंग इन द डेट, सो बिफोर टेकिंग इन द डेट आपका शेयर प्राइस, आई थिंक इट्स गिवन यहाँ पे, कंपनी ए का शेयर प्राइस गिवन है, क्या होगा कंपनी ए का शेयर प्राइस, कैन एनी वन टेल मी? मर्टन मॉडल में क्या करते है? बोलो जल्दी प्लीज चैट बॉक्स में, शेयर प्राइस में क्या लेंगे? दिस इज द एस जो हम लोग यूज करेंगे अपने कैलकुलेशन में, सो दिस इज नथिंग बट द टोटल एसेट ना, ये एस शेयर प्राइस इन्होंने जो बोला है इसको यूज कहाँ कर रहे हैं आप वो देखो, ये वो एस के लिए यूज हो रहा है इधर, एस बाय के टी, एस बाय के टी नहीं होता, ये वो एस है,
तो मर्टन मॉडल में ये हम वो ए लेते हैं, टोटल एसेट. दिस इज द टोटल एसेट फॉर कंपनी ए. कंपनी बी का सिमिलरली आई गेस टोटल एसेट, ठीक है. तो ये टोटल एसेट हो गया. देन द स्ट्राइक प्राइस, हाउ टू कैलकुलेट द स्ट्राइक प्राइस, टेल मी. स्ट्राइक प्राइस इज मैच्योरिटी पे क्या वैल्यू रहेगा डेट का, है ना. सो दिस इज द डेट फिगर मल्टीप्लाइड बाय, ये अभी का करंट डेट है, हमें पेमेंट करना है आफ्टर 10 ईयर्स, तो उस समय का हमें स्ट्राइक प्राइस चाहिए ना. सो डेट इंटरेस्ट इज 10%, ऑल राइट, टू दी पावर टर्म. तो ये आपका आ जाएगा के का वैल्यू. सिमिलरली डू फॉर बी. प्लीज डोंट मैनुअली टाइप एनीथिंग, सिलेक्ट ऑल द सेल्स. मेच्योरिटी इज अगेन गिवन, आपको टर्म दिया हुआ है, दे हैव रीनेम्ड इट, सो आई कैन जस्ट यूज टर्म ऑफ डेट ए एंड यहाँ पे भी आई कैन यूज टर्म ऑफ डेट बी. रिस्क फ्री रेट इज गिवन टू अस इन द क्वेश्चन विच इज डेल्टा 6%, एंड डेल्टा इज वॉट वी यूज. तो आपको इधर पे कुछ अलग नहीं करना है, वी यूज डेल्टा, वी डोंट यूज आई. नाउ दिस वोलेटिलिटी नीड्स टू बी कैलकुलेटेड. तो यहाँ पे वो वोलेटिलिटी को हमें कैलकुलेट करना होगा. कैसे करेंगे बता सकते हो, वोलेटिलिटी कैलकुलेट. टेल मी. गोल सी कार्ची, कैन यू जस्ट टेल कैसे करेंगे गोल सी क्यूज, मतलब व्हाट शुड बी इक्वल टू व्हाट. लेट्स एक हमें वो अज्यूम करना होगा, सो लेट्स अज्यूम एनीथिंग, ठीक है. मे बी 10%, पहले वाले का करते हैं कंपनी ए का. लेट्स अज्यूम 10%. नाउ टेल मी कि यहाँ पे क्या मैच होना चाहिए. वैल्यू ऑफ कॉल ऑप्शन विच इज ST 5D1 माइनस K 5D2. ये जो ST है, ये जो सॉरी वैल्यू ऑफ कॉल ऑप्शन है, शुड बी इक्वल टू व्हाट. कहाँ लगाना है गोल सीक. बताओ. वेरी गुड. सो दिस वैल्यू शुड बी इक्वल टू द इक्विटी वैल्यू. राधिका, विच इक्विटी वैल्यू. इधर पे क्या होगा, ये वाला इक्विटी वैल्यू किसके क्लोज, किसके इक्वल रखना है हमें, कौन सा है हमारा इक्विटी का वैल्यू. ₹25 नंबर ऑफ शेयर्स. सो बेसिकली अगर हम इक्विटी का वैल्यू इधर निकालें, 25 into, अच्छा देख के समझ में आ रहा है, इट विल बी 25, 2.5 मिलियन एक्चुअली. तो नंबर ऑफ शेयर्स तो ये आना चाहिए. सिमिलरली इसके लिए भी अगर हम 10% ही चलो अज्यूम कर लेते हैं कंपनी बी का, तो दिस, वेरी गुड राधिका, शुड बी इक्वल टू द शेयर प्राइस मल्टीप्लाइड बाय द शेयर इन इश्यू. सो इक्विटी विच इज 1, 2, 3, 5 मिलियन, ठीक है. तो इसको हम गोल सीक करेंगे. डेटा टैब, व्हाट इफ गोल सीक, सेट सेल दिस टू वैल्यू. हाउ मेनी जीरो, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 25 मिलियन एक्चुअली, नॉट 2.5. बाय चेंजिंग द वोलेटिलिटी देख लो.
दैट्स हाउ यू गेट. नाउ इट कैन नॉट, एकदम क्लोज आ रहा है एंड 23.45 इज द आंसर. सिमिलरली यहाँ पे भी आप यहाँ लिख सकते हो इक्विटी वैल्यू एंड देन यू नीड टू राइट. यहाँ पे इन्होंने ऑलरेडी ये लिख रखा है यूजिंग गोल सीक. एंड अब गोल सीक में आप दोगे, आपने कैसे गोल सीक करा था, सेट सेल टू वैल्यू बाय चेंजिंग. तो ये आपको ऐसे लिखना है, ये आपको हाँ सेट सेल टू वैल्यू बाय चेंजिंग आप ऐसे लिख के, ठीक है. यू शुड राइट एटलीस्ट फॉर वन. तो एग्जामिनर अंडरस्टैंड्स दैट ट्रायल मेथड. डोंट यू थिंक राधिका विल टेक अ लॉट ऑफ टाइम. वेर यू फील गोल सीक गिव्स यू द आंसर, यू शुड नॉट गो इन टू ट्रायल एरर. ऑल्दो सीएम टू में मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन में हम ट्रायल एरर करते हैं, बट इन प्लेसेस वेर यू कैन डायरेक्टली यूज गोल सीक, वाई टू यूज ट्रायल एरर, ठीक है. बट आप कर सकते हो, नॉट एन इश्यू. इट विल टेक सम टाइम. तो यहाँ पे सेम आई डू फॉर दिस. गो टू द डेटा, वॉट इफ गोल सीक, 1 2 3 4 5 6 चेंज, बस आ गया. एंड यहाँ पे लिंक कर देंगे दिस वैल्यू से. ठीक है ना, देख लो, लेट मी नो इफ गेटिंग द आंसर. दिस एंटायर क्वेश्चन इज ऑफ 24 मार्क्स. वाई इज नॉट वर्किंग विभा? लिंकिंग गलत किया होगा ना, कुछ फॉर्मूलाज नहीं होंगे क्या, एरर आ रहा है. It is not getting 225 million, like the iteration is going कितना आ रहा है आपका? on. Nothing is coming, it's coming blank. नॉट पॉसिबल, यू आर डूइंग समथिंग रॉन्ग. इज दिस अ ब्लैंक सेल और इज दिस हैज अ फॉर्मूला? ये देखो Yeah, it वैल्यू ऑफ has a कॉलम्स, formula. देन हाउ कम कुछ आपने हटा दिया है? Everything is there. नो, समथिंग इज रॉन्ग, तब भी आपका आंसर नहीं आ रहा है ना. तो एक बार चेक करो कि इसमें सब में फॉर्मूलाज हैं कि नहीं, ऐसे चेक करो. ब्लैंक नहीं आ सकता कुछ, या तो एरर आएगा कुछ. बाकी सब नेक्स्ट क्वेश्चन में जाते हैं. कैलकुलेट द प्रोबेबिलिटी दैट कंपनी ए, इफ यू आर नॉट गेटिंग द आंसर राइट नाउ जस्ट टेक अ वैल्यू एंड मूव अहेड एंड लेटर ऑन यू कैन ट्राई एंड लेट मी नो अगर नहीं आए तो. कैलकुलेट द प्रोबेबिलिटी दैट अ कंपनी ए वुड बी एबल टू रीपे द लोन इफ इट रिसीव्ड फुल 10 मिलियन लोन. सो इफ इट वुड हैव रिसीव्ड, व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी कि वो फुल रीपे करेगा? कौन सा वैल्यू निकालने बोल रहे हैं हमें ये? प्रोबेबिलिटी दैट दे विल रीपे द लोन, मतलब कि वेरी गुड आर्ची, वी वॉन्ट टू कैलकुलेट 5D2, है ना. तो बेसिकली दिस वैल्यू, ये करना है क्या? एंड
And provided we have got the loan. So don't you think if we get the loan, here the total asset amount will change? आपका जो डेट है वो टू कितना है? इट्स 20 मिलियन. डोंट यू थिंक 20 मिलियन प्लस 1 मिलियन हो जाएगा ये, और जितना भी आपका अमाउंट ऑफ डेट है 10 मिलियन हो जाएगा, है ना? दैट विल चेंज ना, अदरवाइज तो यही आंसर हो जाएगा. सो इन पार्ट टू आई, ओके, दे हैव ऑलरेडी डन दिस. सो क्या करना है इधर पे, ये पूरा आपको शीट को, आई एल जस्ट इसको ना मैं हटा देती हूँ इस शीट को. सो इस शीट का हम कॉपी पेस्ट करेंगे ऑल टी एम, एंड इसमें क्या चेंज करना है, टोटल ये जो डेट है ना, डेट में जस्ट एड 10 मिलियन, 1 2 3 4 5 6 7. तो ये ओ जस्ट एड एंड जस्ट हाईलाइट दिस. कंपनी बी को आप हटा सकते हो, नॉट रिक्वायर्ड. तो ये देखो अपने आप 60 मिलियन हो गया, अपने आप यहाँ पे भी 60 मिलियन हो गया. दिस वोलेटिलिटी विल नॉट चेंज, दिस विल बी सेम एज व्हाट वी कैलकुलेटेड अर्लियर. तो इसको एज इट इज रहने देंगे, इसमें कोई चेंज नहीं करेंगे. एंड यहाँ पे भी जस्ट रिमूव दिस, एंड यहाँ पे इंस्टेड ऑफ वोलेटिलिटी यू विल राइट प्रोबेबिलिटी, दैट इज वॉट वी नीड टू कैलकुलेट, एंड सिलेक्ट 5D2 विच इज 53.50%. ठीक है. नेक्स्ट दे आर आस्किंग टू कैलकुलेट द प्रोबेबिलिटी दैट कंपनी बी वुड बी एबल टू रीपे द लोन इफ इट रिसीव्ड. सो दिस इज अगेन ऑफ 3 मार्क्स. तो अगेन आई मेक अ कॉपी ऑफ द फर्स्ट शीट, आई रिमूव दिस वन, शीट थ्री. आई मेक अ कॉपी ऑफ दिस शीट, शीट वन ओनली. एंड यहाँ पे हम कंपनी ए हटा देंगे. ओहो सॉरी, एंड अगेन इंस्टेड ऑफ दैट इन यहाँ डेट में वी विल ऐड अ 10 मिलियन, 1 2 3 4 5 6 7. ठीक है, तो ये हो जाएगा 2.25 मिलियन. एंड जस्ट हाईलाइट दिस सो दैट एग्जामिनर नोज कि हमने कुछ चेंज करा है इधर. अगेन दिस विल चेंज, और इसका प्रोबेबिलिटी हो जाएगा 5D2 विच इज 41.79%. सेम थिंग. विभा, आर यू गेटिंग द आंसर? क्या आ रहा है, कैन यू जस्ट थोड़ा एक एक करके चेक करो कि क्या मिस्टेक है हर एक सेल में, या फिर उसका फोटो मुझसे शेयर कर दो व्हाट्सएप में. नेक्स्ट इज, एक बार सोल्यूशन खोल के भी आई थिंक यू कैन रेफर. द बैंक इज कंसिडरिंग लेंडिंग 5 मिलियन टू ईच कंपनी. सो इंस्टेड ऑफ 10 मिलियन, बैंक ने सोचा है कि बैंक की तरफ से सोचो, मैं 10 मिलियन देने के, एक कंपनी को देने के बजाय बैंक इज गिविंग 5 मिलियन टू बोथ द कंपनी. सो 10 मिलियन एक कंपनी को नहीं देके 5 मिलियन 5 मिलियन. वैसे कैलकुलेट द प्रोबेबिलिटी दैट बोथ द कंपनीज विल रीपे देयर रिस्पेक्टिव लोन्स. तो इस केस में क्या करना है, आई मेक अ कॉपी ऑफ द फर्स्ट शीट ओनली ऑल टी एम. ठीक है, दिस इज द फोर्थ पार्ट. नाउ यहाँ पे हम क्या करेंगे,
ये चीजें हटा देते हैं, ये सब हटा देते हैं। तो अब क्या करेंगे, डेट में ना इंस्टेड ऑफ 10 मिलियन ऐड हम लोग कितना ऐड करेंगे, प्लस 5 मिलियन, 1 2 3 4 5 6, ठीक है। सो इसको आई विल जस्ट हाईलाइट अगेन, सेम फॉर कंपनी बी आई विल डू, एंड इसको भी आई विल हाईलाइट। सो आपके चेंजेस हो चुके हैं, यहाँ पे जो भी चेंजेस होना था वो हो चुका है, ये आपका रहेगा एज इट इज। अब आपका इंडिविजुअल प्रोबेबिलिटी पहले तो निकाल लो, दिस इज द इंडिविजुअल 5D1, 5D2 सॉरी, एंड दिस इज द इंडिविजुअल 5D2। तो ये हो गया आपका कि इंडिविजुअली बैंक कंपनी ए विल रीपे, कंपनी बी विल रीपे। नाउ व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी दैट बोथ द कंपनीज विल रीपे, इज दैट मल्टीप्लाइंग मल्टीप्लाइंग बोथ द कंपनीज प्रोबेबिलिटी, ठीक है। ट्वेंटी नाइन पॉइंट सेवन टू परसेंट बेसिकली दिस इज द इंडिविजुअल प्रोबेबिलिटी दैट कंपनी ए विल रीपे, दिस इज द इंडिविजुअल प्रोबेबिलिटी दैट कंपनी बी विल रीपे, एंड दिस इज द प्रोबेबिलिटी दैट बोथ द कंपनीज विल रीपे, ठीक है। लास्ट पार्ट, एक्सप्लेन यूजिंग फर्दर कैलकुलेशंस वेयर अप्रोप्रिएट व्हाई द बैंक माइट वांट टू स्प्लिट इट्स लेंडिंग इक्वली बिटवीन कंपनीज ए एंड बी डिस्पाइट द लोअर प्रोबेबिलिटी ऑफ ऑल द मनी बीइंग रीपेड। व्हाई द बैंक माइट वांट टू स्प्लिट इट्स लेंडिंग इक्वली डिस्पाइट लोअर प्रोबेबिलिटी। सो इसने बोला है डिस्पाइट द फैक्ट कि अगर मैं 5 मिलियन 5 मिलियन दू, द प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग माई एंटायर 10 मिलियन इज नाउ ओनली 29%, बट डिस्पाइट दिस फैक्ट वाई आई विल बी स्टिल विलिंग टू लेंड 5 मिलियन 5 मिलियन इंडिविजुअली। नाउ वॉट इफ इसी शीट में मैं कर रही हूँ, आई शुड हैव क्रिएटेड अ न्यू शीट इन एग्जाम, यू विल क्रिएट अ न्यू शीट फॉर पार्ट फाइव, यू विल मेक अ कॉपी ऑफ दिस शीट। नाउ दिस इज द प्रोबेबिलिटी ऑफ बेसिकली गेटिंग द इंटायर 10 मिलियन बैक। नाउ इफ आई टेल यू प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग जस्ट 5 मिलियन, सो वॉट इज द प्रोबेबिलिटी दैट आई विल जस्ट गेट 5 मिलियन बैक, इज एनी वन बैंक फेल्स, विच इज वॉट दिस, एक बार देख लो, देन यू ऑल कैन डू, मल्टीप्लाइड बाय वन माइनस दिस, ये हो गया कंपनी ए विल रीपे कंपनी बी विल नॉट रीपे, प्लस दिस दैट कंपनी बी इज रीपेइंग, वन माइनस कंपनी ए इज नॉट रीपेइंग। सो दिस इज वन वे, दिस इज 49.87% इज द प्रोबेबिलिटी दैट एनी वन विल फेल, ठीक है। एंड प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग नथिंग, प्रोबेबिलिटी ऑफ जीरो ऑफ गेटिंग नथिंग इज बेसिकली वन माइनस दिस थिंग, एंड देन दोनों का मल्टीप्लीकेशन। सो दिस सो दिस इज बेसिकली प्रोबेबिलिटी दैट बोथ द बैंक विल फेल एंड यू विल गेट नथिंग। सो वॉट कैन वी सी, फर्स्ट ऑफ ऑल वाई द बैंक विल बी स्प्लिटिंग बिटवीन टू, बिकॉज ऑफ डाइवर्सिफिकेशन। प्रोबेबिलिटी दैट आई एम गेटिंग द एंटायर मनी बैक इज 30%, प्रोबेबिलिटी दैट आई एम गेटिंग ओनली 5 मिलियन इज अप्रोक्सीमेटली 50%, विच इज 49.87 जो भी आ रहा है, एंड प्रोबेबिलिटी आई एम गेटिंग जीरो नथिंग इज 20%, ठीक है। ये पूरा चीज विल एड अप टू वन ऑब्वियसली, या तो आपको कुछ नहीं मिलेगा या 5 मिलियन मिलेगा, 10 मिलियन, देयर इज नो मिड वे। इन्होंने नहीं बोला कि 5 से कम भी मिल सकता है, ऑल दैट इज नॉट देयर, या तो 5 मिलेगा या कुछ नहीं मिलेगा वैसा।
So basically, what is happening? Can you tell me? When you actually split the cash flows, पहले क्या हो रहा था, जब हम 10 मिलियन दे रहे थे 53% था, इसको 10 मिलियन दे रहे थे 41% था, ठीक है, विच इज वेरी गुड. आई शुड हैव गिवन इट टू बैंक ए अगर मुझे देना होता. बट हम देख रहे हैं कि जब हम स्प्लिट कर रहे हैं अपने लेंडिंग को, प्रोबेबिलिटी कि हमें पूरा पैसा मिल जाए इज 30%, बट प्रोबेबिलिटी कि हमें एटलीस्ट 5 मिलियन मिले इज वेरी गुड, विच इज 50%, विच इज अ वेरी गुड प्रोबेबिलिटी कि एटलीस्ट हमें 5 मिलियन मिलेगा, ठीक है. एंड प्रोबेबिलिटी कि कुछ नहीं मिले इज वेरी लो यहाँ पे. सो बेसिकली द थिंग ऑफ रिस्क अवर्स, यहाँ पे द प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग नथिंग इज हाउ मच, 1 माइनस दिस 46%. प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग नथिंग इज हाउ मच, 1 माइनस दिस 56-58%. सो इन द अबव पार्ट्स, वेर यू आर लेंडिंग पूरा 10-10 मिलियन, द प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग नथिंग इज 46-58, विच इज वेरी हाई. अप्रोक्सीमेटली 50-60% आपको प्रोबेबिलिटी कुछ वापस नहीं मिलने का, 0. 5 मिलियन तो छोड़ दो, कुछ भी नहीं मिलेगा. बट वेन यू स्प्लिट इट आउट, वेन यू स्प्लिट इट आउट, एटलीस्ट आपका खाली 20% चांस है कि आपको कुछ नहीं मिलेगा. सो द प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग जीरो has significantly reduced from 50 or 60% to 20%. That is why instead of putting my entire money in one company where I have a very high chance of losing everything, I diversify and put into two companies so that the probability of getting zero will now become only 20%. So this is a risk averse nature. This also shows key benefit of diversification. उससे आपका प्रोबेबिलिटी ऑफ लूजिंग द एंटायर मनी गोज डाउन. इज इट क्लियर? यस, यू ऑल कैन राइट इट इन योर ओन वर्ड्स नाउ. ऑल्दो द प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग द एंटायर मनी इज ओनली 30%, पहले वाले में 50 के अराउंड है, दूसरे वाले में 41 है, बट प्रोबेबिलिटी की कुछ भी नहीं मिलेगा वो बहुत हाई है पहले दोनों पार्ट्स में, कंपेयर टू दिस पार्ट जहां पे इट इज ओनली 20%. एंड पहले दो पार्ट्स में इट इज 50% ऑलमोस्ट गेटिंग नथिंग, एटलीस्ट गेटिंग 50 इज दिस. सो यहाँ पे इन दोनों को आपको आइडियली ऐड करना है. देर इज अ 80% चांस दैट एटलीस्ट वी गेट 5 मिलियन और द एंटायर 10 मिलियन. यस और नो बोलो. सो एनी ऑब्वियसली बैंक विल स्मार्टली डिसाइड टू डाइवर्सिफाई रादर देन इन्वेस्ट इन वन. क्लियर? क्योंकि खाली अपसाइड नहीं देखते हैं, डाउन साइड भी देखते हैं. एक बार थम्स अप दे दो क्विकली ऑल ऑफ यू. ठीक है, वेरी गुड. सो इसको कंप्लीट कर लेना, एक बार रीड कर लेना. आई डोंट थिंक दे हैव एक्सप्लेन इट उतने डिटेल में, बट एग्जाम में जैसे मैंने एक्सप्लेन किया, एक एक लाइन आपको समझा के लिखना है कि प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग पूरा 10 मिलियन इज 29%, 5 मिलियन इज दिस, 0 इज दिस. इन पार्ट ए, पार्ट टू, योर प्रोबेबिलिटी वॉज ऑफ गेटिंग नथिंग वॉज 1 माइनस 53.5 इक्वल्स टू 46%. ऐसे लिखना उधर वर्ड्स में, वर्ड्स में आपको लिखना है. एंड इन पार्ट थ्री इट वॉज 1 माइनस 41 इक्वल टू 58%. सो द प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग नथिंग इज वेरी हाई इन द फर्स्ट टू पार्ट वेन यू आर लेंडिंग. तो वैसे पूरा जो मैंने वर्ड्स यूज किए हैं वो पूरा आपको समझाना है. लेट्स डू इट टिल हियर फॉर टूडे. टुमोरो अगेन वील हैव 9 to 10 क्लास एंड वील बी कंटिन्यूइंग द रेस्ट पार्ट. विभा जस्ट ट्राई इट, अगर नहीं आए तो मुझे बताना. ठीक है.